क्या आपने कभी सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है? छींकना हमारे शरीर की एक प्राकृतिक रक्षा प्रणाली है। जब धूल, पराग या तेज गंध जैसी चीजें हमारी नाक में प्रवेश करती हैं, तो हमारा शरीर इन्हें बाहर निकालने के लिए छींक का उपयोग करता है। ये एक रिफ्लेक्स क्रिया है जो हमारी श्वसन प्रणाली को साफ रखने में मदद करती है। और जानते हैं क्या? एक छींक 100 मील प्रति घंटे की रफ्तार तक जा सकती है। तो अगली बार जब आपको छींक आए, तो याद रखें कि ये आपके शरीर की सुरक्षा का तरीका है। देखने के लिए धन्यवाद। और भी रोचक तथ्यों के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।